Society's main agents of change and progress. The power of youth is the common wealth for the entire world. Youth First with Dr. Amod Sachan. What is the incidence of bronchial asthma in the society? Any guess? It is more than 10%. मतलब ये है कि इस बैच में अगर 250 स्टूडेंट्स हैं तो नियरली 25 स्टूडेंट्स आर सफरिंग विद ब्रोंकियल एस्थमा. तो इट इज अ वेरी हाई इंसिडेंस. ठीक है. एंड देयर इज वन थिंग मोर दैट you know what is the incidence of mental health among the students? Any idea? It is nearly 68%. That is why every time this is a very high incidence, and that is why the care of this mental health. क्योंकि अगर हम मन से स्वस्थ नहीं होंगे तो हम जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते हैं. एंड द सेम वे bronchial asthma incidence, because it is also a psychosomatic disorder, the incidence of bronchial asthma is also increasing. For that matter, if you see properly, this study has been done by me only. Most of the illnesses, or you can say all the illnesses which are produced in the human beings are related with their psychological status. All illness, including bacterial infection, viral infection, including cancer, diabetes, hypertension, ischemic heart disease, all diseases are related with the emotional stability. Today I am going to circulate a Google this document in which there is a questionnaire regarding the mental health. तो उस Google के फॉर्म को भरें और भर करके जमा करें. एनालिसिस मुझे दीजिएगा, उसके बाद हम इन लोगों से बात करेंगे. तो जैसे बाकी सब बीमारियां हैं, उस दिन हम ये बीमारियां कैसे पैदा होती हैं and what is the role of our mental status in the development of this disease and how can we prevent them by making you more mental stable person. And that is known as three-dimensional health. So in the same manner, this can be achieved in the bronchial asthma as well, and that can be done by way of meditations. There are various types of meditations available, and India is a pioneer country who has given this insight to whole of the world, and it has been accepted scientifically by the all the developed countries. There are so many studies have been done which has concluded that if we can keep ourselves mentally fit, we can remain healthy. So this is very important. I will take a separate lecture in this regard. एक और बहुत important aspect है कि bronchial asthma इतनी कॉमन बीमारी है, एंड फॉर दैट मैटर ऑल द सीओपीडी इंक्लूडिंग सीओपीडी इतनी कॉमन है कि जब सीओपीडी सहित जोड़ देते हैं तो इंसिडेंस 30% से ज्यादा निकल जाता है. जब कार्डियक एस्थमा जोड़ देते हैं तो और ज्यादा चला जाता है वो. तो इट इज अ सीरियस प्रॉब्लम. जितने पेशेंट डिकम्पनसेटेड हार्ट के होते हैं, हार्ट फेलियर के जो पेशेंट होते हैं, उन सब में भी डिस्निया होता है. कॉजेज आर डिफरेंट. तो उस सूरत में हमको बहुत ज्यादा कॉशियस रहना है व्हाइल वी आर प्रिस्क्राइबिंग द ड्रग्स. क्या कॉशियस रहना है? मैं इसको इतनी गंभीरता से, महीनता से इसलिए बताता हूं जिससे आपके दिमाग में भर जाए और जिंदगी में गलती न करें. यहां पर आप मेडिसिन इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं कि आपको इम्तिहान पास होना है. मेडिसिन इसलिए पढ़ रहे हैं कि आपको अपनी लाइफ में अप्लाई करना है. तो आपको एप्लीकेशंस पूरे आने चाहिए आज से ही, so that you cannot do that mistake. On that day, when we were talking about the bronchial asthma, that in the central nervous system there is a respiratory center.
and due to some reason or the other, those respiratory centers are depressed. And in the past, we were using those analeptics which I described to stimulate the respiratory center. But actually, it is not only the respiratory center, but the respiratory and extra respiratory muscles are also exhausted in respiratory failure. तो उससे कुछ होता नहीं था, उससे समझ में आया नहीं आया कि रेस्पिरेटरी सेंटर को स्टिमुलेट करने से कोई लाभ नहीं मिलता था, इसीलिए वो दवाएं ऑब्सोलीट हो गई हैं. यू अंडरस्टैंड? क्यों नहीं मिलता था? इस कारण से नहीं मिलता था कि जो रेस्पिरेटरी मसल्स हैं और जो एक्स्ट्रा रेस्पिरेटरी मसल्स हैं, ये दोनों की दोनों मसल्स एग्जॉस्ट हो चुकी होती है. दे आर नॉट एबल टू कॉन्ट्रैक्ट बिकॉज ऑफ द फटीग. दैट इज नोन एज रेस्पिरेटरी फेलियर. तो उस सूरत में आपको किसी भी तरीके से उसमें कोई लाभ नहीं मिलेगा. पेशेंट विल डिटेरियोरेट एंड विल डाई. फॉर दैट पर्पस हम लोगों ने जब आगे डेवलपमेंट किया तो मैकेनिकल रेस्पिरेटर इवॉल्व किए. पहले एक्सटर्नल रेस्पिरेटर आए, बाईपैप्स आए, सीपैप्स आए, देन सब्सिक्वेंटली इन्वेजिव वेंटिलेटर्स आए, जो आजकल हम यूज कर रहे हैं सभी इंटेंसिव केयर यूनिट्स में. तो उससे क्या होता है? उससे ये होता है कि पेशेंट जो है कि मसल्स को रिलैक्स कर देते हैं और पेशेंट के आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन उसको देते हैं. तो उस सूरत में वो आफ्टर सम टाइम 2 दिन 3 दिन बाद वो मसल्स रिकवर कर जाती है. जब रिकवर कर जाती है तो फिर उसको वीन आउट करते हैं, फिर स्लोली और फिर वीनिंग में 1-2 दिन में वो पेशेंट बाहर आ जाता है. इस तरीके से उन पेशेंट्स का इलाज करंटली हो रहा है. लेकिन एक और चीज हमने उस दिन बताई थी कि these patients, because they are not able to breathe, they are also not able to sleep. उनको कई दिन रात नींद नहीं आती. And patient beg for the sleeping tablets. They request you कि सर मुझे 5 दिन से मैं सोया नहीं हूं, कोई दवा दे दीजिए जिससे नींद आ जाए. यहां पर रेड अलार्मिंग सिग्नल है. You should never prescribe any drug which is CNS depressant. All the sedatives are CNS depressant. So they not only depress the central nervous system, but they depress the respiratory center. तो जब आप उनको bronchial asthma का ट्रीटमेंट देते हैं, whatever method we have already discussed, then patients become calm and quiet and comfortable. और वो ऐसे सोता है जैसे बिल्कुल कई दिनों से सोया ना हो और नींद आ जाती है. लेकिन ऑन द अदर हैंड, अगर कम पढ़ा लिखा डॉक्टर है, गैर समझदार डॉक्टर है और उसने सिंपल डायज़ेपाम, लोरिजिपाम, अल्प्राजोलाम कुछ भी प्रिस्क्राइब कर दी, these are the common anxiolytics which are prescribed for sleep induction. A single tablet of alprazolam can cause death. And I have seen a patient who has died because of the prescription of a single tablet of 0.25 milligram of alprazolam. So I am emphasizing these things so seriously that you should remember always never prescribe any sedative to them. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसको मैं एम्फसाइज करना चाहता था. दूसरा है वो दवाएं, जैसे पेशेंट है उसको हाइपरटेंशन भी है, ब्रोंकियल एस्थमा भी है, तो उस समय आप हाइपरटेंशन के लिए क्या देते हैं? कॉम्बिनेशन ड्रग जो स्टेप 1 में देते हैं, बीटा ब्लॉकर्स. तो बीटा ब्लॉकर्स इन पेशेंट्स को नहीं प्रिस्क्राइब करना है. You have to give some other, there are various other antihypertensives. You can prescribe any one of them, but don't prescribe beta blockers, particularly broad spectrum the beta blockers. Cardioselective beta blockers may be prescribed with a caution. Otherwise, आपको beta blocker नहीं prescribe करना है. NSAIDs, they are so frequently prescribed. कोई भी सर दर्द हुआ, पैर दर्द हुआ, बदन दर्द हुआ, आपने तुरंत उसको NSAIDs, कुछ भी NSAID प्रिस्क्राइब कर दी. They also cause the increased synthesis of leukotrienes and LTC4 and LTD4, and they cause the again precipitation of bronchial asthma. ACE inhibitors they cause dry cough. ACE inhibitors कई बार प्रिस्क्राइब किए जाते हैं और नॉर्मली प्रिस्क्राइब करते हैं. तो उस सूरत में वो पेशेंट आके कंप्लेन करता है कि मेरे को कफ हो रहा है. बहुत सारे लोग इस बात को भूल चुके होते हैं
कि एस इनहिबिटर से कफ प्रोड्यूस होता है, तो उसके साथ एक एंटीटसिव प्रिस्क्राइब कर देते हैं। ये बिल्कुल गलत है। आपको उसी समय एस इनहिबिटर रोक देना है और दूसरी दवा प्रिस्क्राइब करनी है। सबसे मोटी बात यह है जो समझने वाली है कि आप जो भी कुछ कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं, इसका जवाब सोचिएगा। और क्या इससे जो भी जीवन में दिन प्रतिदिन काम करते हैं हम, तो किस लिए करते हैं, इसका जवाब ढूंढिएगा। क्या वो ये करने से मिल रहा है, इसका जवाब ढूंढिएगा। और फिर मैं उस दिन इसके सवाल पूछूंगा आपसे, आप लिखिएगा, यू राइट ऑन इट सो दैट इट कैन सॉल्व योर प्रॉब्लम, योर लाइफ। आई एम सीइंग एवरी डे स्ट्रेस इतनी ज्यादा बढ़ रही है कि बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, मेडिकल स्टूडेंट सुसाइड कर रहे हैं, and with small things, very petty things, and it is only because they are not able to understand the truth of life. तो जब जीवन का सत्यता ही नहीं समझ में आएगी तो कुछ भी बन जाए फायदा क्या, उससे कोई लाभ तो है नहीं। तो कमिट सुसाइड इज द लास्ट अटेम्प्ट जो इस डिप्रेशन का पार्ट है। So we have to be very careful and do those practices by which we can get rid of these depressive thoughts, get rid of all those stresses, and can lead a happy life. Okay, now second is cough. Basically, is a physiology. It is a physiological thing which happens in human beings. Animals can't cough. ह्यूमन बींग्स की खासियत है कि ये जब भी कोई फायरिंग्स में, लैरिंग्स में जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल जाता है तो एक रिफ्लेक्स कफ प्रोड्यूस होता है। तो उस रिफ्लेक्स से जिससे कि उसको बाहर निकाला जा सके और वो पर्सन कंफर्टेबल हो सके। And with this cough, there are two types of things. Sometimes there is an excessive secretion, or sometimes there is no secretion. It's a dry cough, and it happens by a mechanism in which it stimulates the mechanoreceptors, chemoreceptors, and stretch receptors. Stimulation of mechano or chemoreceptors, which are present in the throat, respiratory passage, or stretch receptors in the lung, they stimulate the afferent nerves and stimulate the cough center, which is available at the vital center of the medulla oblongata, and efferent impulses via parasympathetic motor nerves to the diaphragm, intercostal muscles, and increased contraction of the diaphragm which goes up, abdominal and intercostal muscles, and a noise is produced that is known as cough. This is cough. So all these things happens and then you develop a cough. Cough is a productive, but sometimes this becomes too much that your normal life is disturbed, then we need to treat the cough. There are two types of cough. One is productive cough and there is non-productive cough. Productive cough is most of the time it's useful, drains the airway, and for the productive cough the suppression is not required. The non-productive cough is useless and should be suppressed. तो दोनों की मैकेनिज्म जो है, तो जो नॉन प्रोडक्टिव कफ है वो किसी भी तरीके से कोई यूज नहीं है उसका, और उसका पैदा वैसे ही उसी कारण से पैदा होता है जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया। The common causes of cough are upper and lower respiratory tract infection, allergic rhinitis, smoking, chronic bronchitis, pulmonary tuberculosis, asthma, gastroesophageal reflux. Gastroesophageal reflux, when there is a regurgitation of the food into this esophagus, that also stimulates the cough center.
bronchiectasis, pneumonia, bronchi, and various other diseases which affect these areas. Now, कफ को ट्रीट करने के लिए वही चीजें आवश्यक हैं जो इसकी मैकेनिज्म बनाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, इफ देयर इज इरिटेशन इन द थ्रोट, तो व्हाट वी प्रिस्क्राइब? लॉजेंजेस। लॉजेंजेस देते हैं, जैसे स्ट्रेप्सिल्स विक्स है, तो ये लॉजेंजेस जो हैं दे जस्ट गिव सूदेंस दीज those stimuli, and then we can use the glycerin and licorice, mulethi. The other drugs which are used are mucokinetics, जो आपके म्यूकस को बढ़ाए और उसको एक्सपेक्टोरेट करने में मदद करे। तो इसमें है सिक्रीशंस एनहांसर्स हैं, जो पोटेशियम साइट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, गोफेरेसिन, टॉलोबाल्सम, वसाका एंड अमोनियम क्लोराइड, ये आपके सिक्रीशंस को बढ़ाते हैं। लेकिन बढ़ाने के साथ साथ वहां पर वो थिक हो जाते हैं। तो जो थिक हो जाते हैं तो भी नहीं एक्सपर्ट कर पाते, तो उसके लिए फिर हमको प्रिस्क्राइब करना चाहिए जो उसको थिन कर दें, एंड दे आर नोन एज म्यूकोलिटिक्स। एंड द ड्रग्स व्हिच आर यूज्ड एज म्यूकोलिटिक्स आर ब्रोमहेक्सिन, Ambroxol, acetylcysteine, and carbocysteine. Now, these are the drugs. They should be prescribed only when the cough is productive in nature. When there is a sputum is coming out, only then you should prescribe. If it is a dry cough, then these drugs are of no use. When the cough is non-productive, then what are the drugs which you need? You need those drugs which can depress the cough reflex. That's all. तो उसके लिए हम कौन कौन सी दवा यूज करते हैं? ओपियाइड्स, कोडीन, एथाइलमॉर्फिन, फॉल्कोडीन। नॉन ओपियाइड्स, नॉस्केपिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन एंड क्लोफेनिडोल। एंड एंटीहिस्टामिनिक्स, क्लोफेनामिन मैलिएट, डाइफेनहाइड्रामीन एंड प्रोमेथाजिन। एंड पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर, प्रीनॉक्सिडियाजिन। ये दवाएं यूज करते हैं, लेकिन इसमें से दो ग्रुप की दवाएं बिल्कुल भी नहीं यूज की जाती हैं आज की तारीख में। ये डिस्क्राइब इसी में है। वन इज द कोडीन, एथाइलमॉर्फिन, फॉल्कोडीन। दीज ड्रग्स आर व्हाई दे आर नॉट प्रिस्क्राइब्ड? बिकॉज ऑफ द एडिक्शन लायबिलिटी। इन द सेम मैनर द एंटीहिस्टामिनिक्स, इट इज सेड कि एंटीहिस्टामिनिक से वहां पर सेंसिटिविटी कम होगी और पेशेंट को रिलीफ होगी, लेकिन दे आल्सो कॉज ड्राइनेस ऑफ एक्सपेक्टोरेशन। तो ये भी हेल्प नहीं करते हैं, ज्यादातर उल्टे करते हैं, लेकिन दे आर डिस्क्राइब्ड इन दिस कैटेगरी। तो यू शुड रिमेंबर इट, कंटेन, बट यू शुड से दे आर नॉट फ्रीक्वेंटली यूज्ड। नाउ व्हेन देयर इज अ कफ ड्यू टू स्पैज्म ऑफ द ब्रोंकियल ट्री, लाइक bronchial asthma, then any of these things will not be of any significance. The drug which is required, all those drugs which we have already described as among the bronchodilators. तो वो सारी की सारी दवाएं उसके हिसाब से हम प्रिस्क्राइब करेंगे, जिससे कि उसको ब्रोंकोडाइलेटेशन होते ही उसका कफ रिलीफ हो जाएगा। यहां पर फिर क्वेश्चन है कि यदि जब पेशेंट को ब्रोंकियल अस्थमा है, और with simple differentiation you can do, just auscultate the chest of the patient, you will find bronchi all over the chest. There will be bronchi only, so you can find out that it is a bronchial asthma. If there is some other thing, then you will find, suppose it is because of the CHF, अगर उसका सांस फूल रही है because of the congestive heart failure, तो you will see that there will be cracks in the lungs. तो दोनों को डिफरेंशिएशन करके और हम उसके अनुसार ही दवा देंगे। हम जितने सीएनएस डिप्रेसेंट हैं जिनको अभी कॉन्ट्राइंडिकेट किया अभी शुरू में ही, वो कभी भी प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे। इफ यू विल प्रिस्क्राइब देम, देन अगेन दे विल हार्म रादर देन गिविंग द रिलीफ। अंडरस्टैंड? इज इट क्लियर? ये बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, आपको अपनी क्लिनिकल लाइफ में याद रखने होंगे। नाउ
we'll discuss one by one the demulcents and expectorants. Pharyngeal demulcents, they smooth the throat and reduce the afferent impulses from the inflamed and irritant pharyngeal mucosa, provide symptomatic relief in dry cough arising from the throat. Expectorants or mucokinetics increase the bronchial secretion or reduce its viscosity, facilitating its removal by coughing. We have already discussed. Demulcents inhibit the afferent impulses, soothes the airway, includes lozenges, lintuses, and glycerine. Expectorant for infective cough, the most important drugs which are used are mucokinetics, increase the mucociliary clearance, and the best expectorant is steam inhalation. स्टीम इनहेलेशन को हम लोग बहुत महत्व नहीं देते हैं यूजुअली बिकॉज इट इज ट्रबलसम, काफी झंझट करना पड़ता है, लेकिन इससे जितनी रिलीफ मिलती है किसी भी दवा से नहीं मिलती है. तो whenever there is such situation you should always prescribe steam inhalation. और ये जो तरीका जो दिखाया गया है it is a old classical way of inhaling this steam, but this is quite troublesome. इसमें होता क्या है तो पूरा फेस लाल हो जाता है and you are not able to breathe in. तो आज की तारीख में स्टीम इनहेलर्स आ गए हैं जिसमें कि आप सीधे स्टीम इनहेलेशन, जिस तरह से हुक्का पीते हैं उस तरीके से स्टीम सीधे जाती है, चेहरे पे कहीं लगती नहीं है, तो इट गोज डायरेक्टली इनटू द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड गिव्स गुड रिलीफ. So nowadays that thing is used. Guaifenesin, Vasaca, Tolubol, some of the plant products which are supposed to enhance the bronchial secretion and mucociliary function while being secreted by the tracheobronchial glands. Ammonium chloride, gastric irritant and enhances the bronchial secretion. Ammonium chloride की mechanism बहुत ही different है, तो you should remember this कि ये किस तरीके से काम करता है. Steam inhalation and proper hydration may be more helpful in clearing airway mucus. Sodium and potassium citrate, after absorption citrate gets converted into bicarbonates and mucus becomes less viscous in alkaline pH, and prolonged use can affect the thyroid function and produce iodism. Basically ये जो दवाएं हैं, ये जो कफ सिरप रूटीनली मार्केट में मिलते हैं उनमें सब में ये डाली जाती हैं and one should be cautious कि थायराइड फंक्शंस आज की तारीख में बहुत ज्यादा affected हो रहे हैं. There are two reasons कि thyroid function disturb हो रहे हैं. One reason is the availability of the testing the thyroid function easily. आज से 40 साल पहले thyroid function test के लिए टेस्ट बहुत मुश्किल से होता था, वो आज बहुत इजीली अवेलेबल हो गया. इसलिए we investigate more number of patients and more number of patients they suffer with the thyroid. Second, it is the our lifestyle which is causing this thyroid. And what is that lifestyle? Lifestyle that patients are obese, taking the junk foods. तो कोई भी हार्मोन जो हमारे यहाँ पर प्रोड्यूस होता है हमारी बॉडी में, वो आपकी हाइट के अनुसार वेट होता है. सपोज एक 60 केजी का पर्सन है और उसकी हाइट 5 फीट 4 इंच है, तो आपके शरीर में जो थायराइड हार्मोन है या फॉर दैट मैटर ऑल अदर हार्मोन्स, वो सब उस 60 केजी वेट के हिसाब से बॉडी ने प्लान कर रखे हैं. और अगर आप 80-90 किलो के हैं तो आपको वो देयर विल बी रिलेटिव डिफिशियंसी. तो इसलिए बॉडी वेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, दैट यू शुड ऑलवेज चेक योर बॉडी वेट एज कंपेयर टू योर हाइट. इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन एज पर द हाइट. तो सारी की सारी बीमारियां, whether it is diabetes, whether it is hypertension, everything is dependent on the weight. So you should be very cautious and should take proper healthy food. Don't go for the junk foods. And proper healthy foods आप हॉस्टल में भी खा सकते हैं, ऐसा नहीं कि अवेलेबल नहीं है, लेकिन उसके लिए your mind should be changed. आप अपने कमरे में रहते हैं, you can put the sprouts in the evening and in the morning you can have in your room without even boiling, without doing anything. लेकिन इसके लिए आपका माइंडसेट चेंज होना चाहिए कि नहीं यही खाना है. कोई भी जो तली भुनी चीजें जो बहुत अच्छी लगती हैं, जवान को टेस्ट देती हैं, दे ऑल आर हार्मफुल एंड दे कॉज एक्सेसिव वेट.
तो एक्सेसिव वेट हमेशा आपको अपना रोक के रखना है, एंड रीजनेबल अमाउंट ऑफ एक्सरसाइज. इफ यू कांट डू एनीथिंग, then just simple do two things which will make your life so comfortable. One is this, definitely everybody should follow. This is the most important. इसके बारे में मैं उस दिन और चर्चा करूंगा कि go to the bed by 10 o'clock. Get up early in the morning around 3:30 to 4 o'clock. The time period is same. If you are studying up to 1 o'clock and then sleeping up to 8 o'clock, the things are same. But ये सोने और जगने का जो समय है, ये हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक के अनुसार है, और वो हमको बहुत ज्यादा फर्क डालता है. कैसे डालता है उसकी साइंस में नेक्स्ट लेक्चर में आपको डिस्क्राइब करूंगा. और सेकंड थिंग व्हिच एवरीवन कैन डू, इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट, कि मॉर्निंग में आप उठे 4 बजे, 3:30 4 बजे उठे, 6 साढ़े 6 बजे तक आपने पढ़ाई करी, अच्छे से बैठ के पहले ध्यान किया, फिर पढ़ाई की, और पढ़ाई करने के बाद फिर आप उठे और 45 मिनट तक fast brisk walk. That's all. No gym is required, no yoga is required. Only these 3 things if you can do, you can make life so comfortable, so peaceful that you will never experience. कभी आप सवेरे उठ के देखिए, एक बार एक दिन उठिए, आपको समझ आ जाएगा कितना सुंदर उस समय का समय होता है. वो those moments are happy moments, and we all are sleeping in such a manner that we are missing those happy moments in our life every day. Who is missing? We are missing and we are creating. So we have to change over this thing, and definitely मैं आपको उस दिन ये भी बताऊंगा कि कैसे पढ़ें कि आप ज्यादा से ज्यादा रिटेन कर सकें. क्यों रिटेन नहीं कर पाते हैं, क्यों सही से एग्जाम नहीं दे पाते हैं, उसका तरीका भी उसी में छिपा हुआ है जो आपको स्ट्रेस प्रोड्यूस करता है. Now, potassium iodide is it causes secreted by the bronchial glands, and in its process irritates them and thus increasing the volume of secretion. Mucolytics. Bromhexine is one of the important mucolytic which is very often used. It is a derivative of the alkaloid vesicine obtained from Azathoda vesica, and it is a potent mucolytic and mucokinetic capable of inducing thin copious bronchial secretion. The depolymerization of the polysaccharide of the mucus is directly done and increases lysosomal activity, breaks fiber network of the tenacious sputum, and particularly useful if the mucus plugs are present. This is the most common mucolytic. Side effects are rhinorrhea, lacrimation, nausea, gastric irritation, and hypersensitivity. The dose, you can remember it, is Ambroxol. It is a metabolite of bromhexine, having the same type of features, and acetylcysteine decreases the viscosity of the mucous membrane by splitting disulfide bond, has to be administered directly into the respiratory tract, and Mucomix 200 mg per ml injection is given 1 to 5 ml ampules. Carbocysteine. It's commonly used particularly in the ICU settings. Liquefies viscous sputum in the same way as acetylcysteine and administered orally. Sometimes patients with chronic bronchitis have been shown to benefit, may break gastric mucosal barrier, and contraindicated in the patients of peptic ulcers. Side effects same, that when it causes peptic ulcer, it also causes the gastric discomfort. Antitussives. As you know, the antitussives are those drugs which reduces the cough reflexes, suppresses the cough center directly by raising the threshold, or act peripherally in the respiratory tract to reduce tussle impulses, or both these actions. Only given in non-infective, dry or non-productive cough, or if cough is unduly tiring, disturb sleep, or hazardous, can cause the hernia, piles, and cardiac disease and ocular problems. तो ये साइड इफेक्ट्स और है जो कफ के, क्रॉनिक कफ के हैं. जब भी हम पेशेंट्स एग्जामिन करते हैं हर्निया के, तो हर्निया इज डायरेक्टली लिंक्ड विद द कफ. तो आपको ये हिस्ट्री लेनी पड़ती है कि कोई कफ की हिस्ट्री, प्रोलॉन्ग कफ की तो नहीं है. तो अगर हर्निया का ट्रीटमेंट के साथ कफ का ट्रीटमेंट पहले करना पड़ता है, व्हाट एवर द कॉज, ओनली देन यू कैन ट्रीट देम. Centrally acting and peripheral acting both. Centrally acting are opioids. I have already discussed codeine, ethyl morphine, and phalcodine.
Codeine is opium chloride, as you know, is qualitatively similar to that, but less potent than the morphine, but is more selective for cough reflexes. Codeine is regarded as the standard antitussive, suppresses cough for about 8 hours. Syrup codeine Lintus was marketed and as a pure codeine syrup, but now that is banned. The antitussive action is blocked by naloxone, indicating that it is exerted through opioid receptors in the brain. Naloxone is an anti-opioid. Abuse liability is low. Constipation is chief drawback, but it is not low. Abuse liability is very high, and many of the herbal syrups which are meant for this cough suppression, they are misused by the people and sold by the medical stores. So this is another drug which I have seen many patients, they use this syrup as a addiction. तो इसलिए इसको बहुत ही कॉन्शियसली प्रिस्क्राइब किया गया. ड्राइविंग में impaired but natural है, contraindication asthmatics and the patients with diminished respiratory reserve should be avoided in the children. This we have already told. क्यों नहीं इनको देना चाहिए? Ethyl morphine, this is again the same thing. Folcodine, it is again the same. Non-opiates. These drugs are still used. Dextromethorphan and noscapine and chlorpheniramine. Advantage are they are non-addictive, non-sedative, and no constipation. Dextromethorphan, a synthetic central N-methyl D-aspartate receptor antagonist. D-isomer has antitussive action, while L-isomer is analgesic, does not depress the mucociliary function of the airway mucosa, but practically devoid of constipating action, not addicting. Still, some drug abusers are seen. Side effects are dizziness, nausea, drowsiness at high doses, hallucinations and ataxia may occur. Hallucination and ataxia is a very common side effect which occurs. And it is common ingredients in many proprietary cough formulations. It is commonly sold. Chlorpheniramine, it is centrally acting antitussive with a slow onset and longer duration of action. Side effects is again the dryness of the mouth, vertigo and irritability. Noscapine is an opioid alkaloid of the benzoisoquinolone series and depresses cough but has no narcotic or analgesic or dependence including inducing properties, and therefore noscapine is quite used. There are many cough syrups in which this noscapine is given, nearly equipotent antitussive as a codeine, especially useful in spasmodic cough. Side effects are headache and nausea, release histamines and produce bronchoconstriction in asthmatics. Antihistaminics, I have already told you, they are of not much significance, they should not be used. And bronchodilators, we have already discussed, these are useful. Irritant band, they are a very important aspect. Market में बहुत सारे FDC fixed dose combinations मिलते हैं जो कि irrational है. अभी US FDA ने उनको बैन कर दिया है, लेकिन भारत सरकार में बैन होने के बावजूद ही बन रहे हैं, मिल रहे हैं, मार्केट में अवेलेबल हैं. तो उनको आप अच्छी तरह समझ लें. कारण मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है. अब उसको क्यों जो है उनको जान लीजिए जिससे वो आप प्रिस्क्राइब ना करें. फॉर एग्जाम्पल द सप्रेशन विद द निमोसलाइड, पैरासिटामोल, dispersible tablet, and there is a cough suppression is also added. Amoxicillin, bromoxine. There is a drug in which amoxicillin is antibiotic and bromoxine is added to it. Amoxicillin is prescribed for so many reasons of infection, but bromoxine should not be prescribed with this. Unless we can prescribe bromoxine separately, we can prescribe amoxicillin separately. Folcodine and promethazine, chlorpheniramine maleate, dextromethorphan, guaifenesin, ammonium chloride and menthol. ये सबसे ज्यादा कॉमनली बिकने वाला कफ सिरप है. मार्केट में बहुत सारे नामों से मिलता है. पेरिटॉन है, there are so many names, but it is irrational combination, therefore it should not be used. Ammonium chloride, bromoxine and dextromethorphan, cough expectorant and cough suppression, both together. Chlorpheniramine maleate, codeine syrup. Bromoxine, dextromethorphan, ammonium chloride, menthol. Again the same wrong combination.
stimulant and dextromethorphan, chlorpheniramine maleate, guaifenesin, ammonium chloride, paracetamol, bromoxyn, phenylephrine, chlorpheniramine maleate, guaifenesin, पूरी खिचड़ी बना दी कि जो इफेक्ट हो वो लग जाए। क्लोरफेनिरामिन, कोडीन फॉस्फेट, मिथाइल सिरप and phenytoin and phenobarbital sodium, ammonium chloride, sodium citrate, chlorpheniramine maleate, menthol syrup. The idea is we have given these combinations so that you can understand कि इस तरीके के मार्केट में अवेलेबल है और आपको सिर्फ ब्रॉडली एक ही चीज देखनी है कि उसमें कफ सप्रेसेंट है तो प्योर कफ सप्रेसेंट होना चाहिए, एक्सपेक्टोरेंट तो प्योर एक्सपेक्टोरेंट होना चाहिए, दोनों का कॉम्बिनेशन नहीं दिया जा सकता है। इसके अलावा एनएसएआइड्स कोई एंटीबायोटिक कॉम्बिनेशन में नहीं बनाई जा सकती है। दिस इज द बेसिक थिंग व्हिच यू शुड रिमेंबर एंड शुड नॉट प्रिस्क्राइब। Here I would like to tell you one thing very important which you should remember in your day-to-day life. You know about the pharmacovigilance? These are the adverse drug reactions which are unwanted reactions and they are produced in significant strength. कोई माइल्ड अगर साइड इफेक्ट है तो उसको एडीआर में नहीं मानेंगे। जैसे किसी को नौसिया होने लगा या एक आध वॉमिटिंग हो गई या थोड़ा सा फीवर हो गया, माइल्ड है तो इट इज ऑफ नो, लेकिन वो इतना ज्यादा है कि उसकी लाइफ हैम्पर हो रही है तो ऑल दोस एडवर्स ड्रग रिएक्शंस आर कलेक्टेड एंड फार्माकोविजिलेंस। तो फार्माकोविजिलेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है और ये उन दवाओं में भी है जो दवाएं ऑलरेडी मार्केट में एस्टेब्लिश्ड है, चल रही है, तो उनको लगातार फेज 4 ट्रायल में हम लोग उनकी मॉनिटरिंग करते रहते हैं, देखते रहते हैं, अलर्ट्स जारी करते रहते हैं, रेड सिग्नल्स जारी करते रहते हैं लोगों के लिए, अवेयरनेस के लिए। और अगर कोई बहुत ज्यादा कोई ड्रग इस तरीके से हार्मफुल है तो उसको बैन करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आई विल गिव यू फ्यू वन और टू एग्जांपल्स व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो पर्पस है कि आपको अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में एडवर्स ड्रग रिएक्शन रिपोर्ट करना मैंडेटरी है। अभी लीगल बाइंडिंग नहीं है लेकिन मैंडेटरी है एंड एवरीबॉडी कैन रिपोर्ट इट, even the nurses, paramedics and including the patients and their relatives, they can also report directly. इसका सेंटर उपासना मॉनिटरिंग सेंटर है स्वीडन में, भारत में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में है। तो और यहाँ की रिपोर्टिंग सीधे उसमें विजीफ्लो एक सॉफ्टवेयर होता है उसके थ्रू की जाती है, लेकिन आप वहां जब रिपोर्ट कर देते हैं तो वो वहां से विजीफ्लो में चली जाती है। KGMU is also one of the centers of the pharmacovigilance and this is in the Department of Pharmacology only. तो ये जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन है, पहला ये फार्माकोविजिलेंस कब स्टार्ट किया गया? लॉन्ग बैक जब जापान में एज ए डिलीवरी के टाइम पे जो पेन होता था उसके लिए थैलिडमाइड प्रिस्क्राइब की जाती थी। थैलिडमाइड वाज वन ऑफ द एनाल्जेसिक्स। जब थैलिडमाइड प्रिस्क्राइब की गई तो ये पाया गया कि काफी पेशेंट्स में, काफी पर्सन्स में फेकोमेलिया हुआ। फेकोमेलिया में बच्चे के दोनों आर्म्स एंड लेग्स नहीं होते हैं, पूरी सिर्फ ट्रंक होता है। जब ये पाया गया तो इस दवा को तुरंत बैन किया गया। उसके बाद से ये फार्माकोविजिलेंस की इजाद हुई। उस दवा के बाद उसका नाम है, उस समय जो ये हुआ था थैलिडमाइड डिजास्टर के नाम से इसको जानते हैं। इट वाज अ वेरी सीरियस थिंग। तब से ये चला रहा है और अभी हम सारी दवा कॉमनली यूज होती है उनको भी करते हैं, उनको भी डेटा कलेक्ट करते हैं अगर वो एडवर्स ड्रग रिएक्शन सीरियस है। For example, there are certain drugs which are very serious, but we keep on watching them so that in case if they develop more seriousness, then we can withdraw, we can change something. For example, all the cancer drugs, they are having side effects, serious side effects. तो उनको मॉनिटर करते रहते हैं, देखते रहते हैं क्या इनका एडवांटेज डिसएडवांटेज है। All the anti-tubercular drugs, they all are having serious side effects. तो इन सारे के साइड इफेक्ट्स हमको रिपोर्ट करने हैं और उस रिपोर्ट करने के बाद हम उसको यूज कर सकते हैं और हम चेंज करते हैं ड्यू टू, जैसे मैंने बताया कि आपको बीच बीच में जब वो कोई सीरियस चीज आती है तो उसको रेड सिग्नल, रेड फ्लैग करते हैं, फिर उसको कॉसेस यूज करते हैं और उसके बाद फिर अगर नहीं वो ठीक है तो उसको बैन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इन 90s ड्रग केम बाय द नेम ऑफ सामेटिडीन। हैव यू हर्ड द नेम सामेटिडीन? It came before the Rendin तो अभी भी दी जाती है। तो सामेटिडीन पहली दवा आई 90s में आई
उसके पहले तक जो पेप्टिक अल्सर के लिए ट्रीटमेंट सिर्फ और सिर्फ एंटासिड्स थे, उसके अलावा कुछ नहीं था। एंटासिड्स थे, मिल्क था, इस तरह चीजें देकर के उनको ठीक किया जाता था। इस वजह से वो पेशेंट्स जो है बहुत अनट्रीटेड रह जाते थे, बिकॉज दवाई नहीं थी। तो it was a regular thing that most of the time many patients they develop peptic ulcer and duodenal perforation. तो हमारी कैजुअलिटी में यहाँ केजीएमसी में एवरी डे 1 से 2 परफोरेशन केसेस आते थे एवरी डे, और वो परफोरेशन केसेस इमरजेंसी में रात में ही ऑपरेट किए जाते थे और वो पेशेंट ऑपरेट करके ठीक कर दिए जाते थे, ठीक हो जाते थे। तो पहली दवा आई सैमिट्रिटीन। तो सैमिट्रिटीन जब दवा आई तो इट वाज यूज्ड लेफ्ट एंड राइट, बिल्कुल एकदम रामबाण हो गई, खूब यूज की गई, पेशेंट को बहुत रिलीफ हुई, पेशेंट पेप्टिक अल्सर ठीक हो गए। 1-2 साल के अंदर ही पाया गया कि इट हैज गॉट अ सीरियस साइड इफेक्ट, इट प्रोड्यूसेस गायनेकोमेस्टिया। यू अंडरस्टैंड गायनेकोमेस्टिया, द ब्रेस्ट इन द मेल्स। तो उस सूरत में उस ड्रग को फिर विड्रॉ किया गया। कैसे विड्रॉ हुई? इसी विजिलेंस से विड्रॉ हुई। तो हम इसलिए सारी दवाओं को रीअसेस करते रहते हैं लगातार, continuously, and as a doctor you should know that we have to assess the side effects of all these drugs and we have to accordingly use them. How to study? आप लोगों को पढ़ना नहीं आता है, इसलिए आपको एग्जाम में नंबर अच्छे नहीं मिलते हैं। जिस तरीके से आप पढ़ते हैं वो तरीका ज्यादातर more than 50% लोग किताब से पढ़ते हैं, किताब से पढ़ते हैं, और उसमें से कुछ लोग किताब को अंडरलाइन करते रहते हैं। एंड इसकी रिटेनिंग कैपेसिटी मालूम कितनी है? जब आप बुक से पढ़ते हैं रिटेनिंग कैपेसिटी सिर्फ 15 से 25% है। तो किताब से पढ़ने वाले लोग कभी भी अच्छे नंबर तो ला नहीं सकते, पास हो जाए उतनी काफी उनके लिए, वो बहुत है, मोर देन इनफ। तो कैसे पढ़ा जाए? तो पढ़ने का तरीका सिर्फ एक है, और वो ये है, अगर आप उसको प्रैक्टिस में डाल दें, अभी आप सेकंड प्रोफेशनल में हैं, आगे और आपको अभी बहुत मेडिकल स्टडीज करनी है, तो आप डिस्टिंक्शन पाना बहुत आसान है। और वो ये है कि आप जिस दिन जो चैप्टर पढ़ाया गया है उस दिन उस चैप्टर के शाम को नोट्स बना लीजिए। आपने टीचर ने जो पढ़ाया अपनी किताब से खोल के देखा, और आपको कोई दूसरे मीडिया से आपको कोई चीज मिलती है और आप अपने नोट्स बना लीजिए। फॉर एग्जांपल जैसे कफ आज आपने पढ़ा, परसों 3 दिन पहले आपने ब्रोंकियल एस्मा पढ़ा, इसको बनाएंगे मुश्किल से 2 से 3 पेज में बन जाएगा ये नोट्स। बस उसके बाद ये अपने मन को, माइंड को बिल्कुल ऑर्डर कर दीजिए कि अब मुझे कोई किताब नहीं पढ़नी है, कोई किताब नहीं पढ़नी, कोई कॉपी नहीं, कुछ नहीं पढ़ना, बस ये 3 पेज ही हमारे हैं जो हमारी पूरी मेडिसिन है। आपकी फोटोजेनिक मेमोरी हो जाती है। जब आप किसी पेपर को पढ़ते हैं, पहले तो लिखते हैं, फिर उसको जो पढ़ते हैं, तो आपको जो चीज लिखा होता है वो आपके माइंड में एक फिल्म बन जाती है और आपको वो पेज पूरा पूरा दिखाई देने लगता है। इसी को फोटोजेनिक मेमोरी बोलते हैं। यू कैन रिकॉल देम एंड यू कैन राइट। जब क्वेश्चन आएगा तो भी आप आराम से लिख देंगे, और जब वो होगा आपका वाइवा होगा तो भी आप आराम से बोल लेंगे। लेकिन जो लोग नहीं बनाते हैं उनको कभी भी उनको पास होना मुश्किल पड़ता है, और इसी कारण से ऐसा नहीं कि मेहनत नहीं करते हैं, क्योंकि जब हम लोग किताब लिखते हैं तो किताब में बहुत सारी चीजें ऐसी लिखते हैं जिनका हमारी स्टडी से कोई मतलब नहीं होता। वो बुक लिख रहे हैं इसलिए उसका पूरी हिस्ट्री बताएंगे कि साइंटिस्ट ने क्या किया था, कब हुआ था, वो पूरी सारी कहानी लिखेंगे, उस कहानी का एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब आप पढ़ रहे होते हैं किताब से तो सारी आपके आंख सामने जाती है, तो आंख से जाकर के जो इमेज बनती है वो ब्लड इमेज बनती है, तो आपको कुछ याद नहीं आता। तो इसलिए जो लोग नोट्स बना के पढ़ते हैं तो ये लोग करीब करीब 60 से 75 तक उनको रिटेन होता है। इसके बाद जब आपने उस चीज को जो लिखा उसको कई बार रिवाइज किया, आप अपने रजिस्टर में, अगर आप मान सपोज एग्जांपल फार्माकोलॉजी का रजिस्टर आपने बनाया, उस रजिस्टर को 3 दिन के अंदर आप पूरा रिवाइज कर सकते हैं, किताब से नहीं रिवाइज कर सकते। तो आपको अगर 2 दिन में मिल गया तो आपने खटाखट देखा और आप देखा बिल्कुल ठीक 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 ठीक, बस खाली पढ़ना पलटना होगा, कुछ नहीं करना होगा, एंड यू कैन राइट ऑन एवरीथिंग। तो आपकी रिवीजन बहुत ज्यादा होता है। और एक अच्छी फार्मूला है परफॉर्मेंस का, परफॉर्मेंस इज इक्वल टू इंटेलिजेंस मल्टीप्लाइड बाई इंटेलिजेंस। कोई बहुत इंटेलिजेंट है अगर तो कई 1 बार 2 बार पढ़ने में उसको याद हो जाएगा,
लेकिन कोई कम इंटेलिजेंट भी है, किसी कारण से वो अलग विषय है, तो भी यदि वो 3 बार 4 बार 5 बार पढ़ेगा तो उस इंटेलिजेंस से आगे जा सकता है। तो यू कैन बीट इंटेलिजेंस। और एक और आपको खास बात बताएं, लाइफ में जितने सक्सेसफुल लोग हुए हैं, मोस्ट ऑफ देम आर एवरेज मीडियोकर्स, दे आर नॉट इंटेलिजेंट पीपल। इंटेलिजेंट उसको जिसने एक बार पढ़ा, फोटोजेनिक मेमोरी हुई और उसको कभी दोबारा किताब पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ी, उसको इंटेलिजेंट हम कहेंगे, हाई लेवल का। लेकिन जितने मीडियोकर्स हैं, क्योंकि वो बहुत मेहनत करते हैं, दे वर्क वेरी हार्ड, they repeat the things again and again and again, and then ultimately it become a part of their mind and you can recall them. Recall ऐसे होती है कि जो हम बात पढ़ते हैं लिखते हैं, ये कॉन्शियस माइंड से हम पढ़ते लिखते हैं। कॉन्शियस माइंड हमारा बहुत थोड़ा होता है, 5% होता है खाली, बाकी 95% इज सबकॉन्शियस माइंड। तो जब हम इतनी बार उसको पढ़ लेते हैं, लिख लेते हैं, तब वो सबकॉन्शियस माइंड में ट्रिकल होकर जाता है। जो सबकॉन्शियस माइंड में जाता है वही रिटेन होता है, वही रिकॉल होता है। जब तक वो नहीं जाएगा तब तक नहीं होगा, और वो प्रैक्टिस से होता है। फॉर एग्जाम्पल आपको बताऊं, आपने जब पहली बार स्कूटी चलाई, मोटरसाइकिल चलाई, स्कूटर चलाया, कैसे चलाया था पहली बार? जब पहली बार चलाया था तो जाना होता था दाहिने तो चली जाती थी बाएं, एक्सीलेटर दबाना होता था ब्रेक दबता था, ब्रेक दबाते तो एक्सीलेटर दबता था। यही होता था, नहीं होता था? सबके साथ पहली बार चलाई, साइकिल भी चलाई होगी ना, ऐसे होता था। साइकिल है, पूरी सड़क खाली है, उसके बावजूद भी जाकर खंबे से टकरा जाते थे। बहुत सारे लोगों के एक्सीडेंट्स हुए होंगे, हाथ पैर टूटे भी होंगे। लेकिन ऐसा क्यों होता था? क्योंकि उस समय माइंड और बॉडी का सिंक्रोनाइजेशन नहीं हुआ था। आपने फिर रिपीटेड प्रैक्टिस करी, और जब गाड़ी चलाते हैं, स्कूटर चलाते हैं, तो आप सोचते नहीं है, वो ऑटोमेटिक चल रही होती। माइंड और बॉडी का सिंक्रोनाइजेशन हो चुका है, तो ऑटोमेटिक चलती रहेगी वैसे ही। तो इस सिंक्रोनाइजेशन में ये तब होता है जब ये सबकॉन्शियस माइंड में चला गया। तो ये ट्रेनिंग से जाता है, रिपीटेशन से जाता है। तो इसलिए एक ये प्रैक्टिस डाल दीजिए कि हमको सिर्फ और सिर्फ नोट्स बनाने हैं, और नोट्स उसी दिन शाम को बन जाए, दूसरे दिन नहीं। और इसको 75% को 100% कैसे किया जाता है? अगर उसी टॉपिक को आप 2 बार बोलिए, आपस में ग्रुप बनाइए, ग्रुप में एक दूसरे को बोल करके कोई एक चैप्टर पढ़ाए, दूसरा कोई दूसरा चैप्टर पढ़ाए, ग्रुप डिस्कशन करो। अल्टीमेटली उससे आपका ये 75 से 80, 85, 90, 95% उससे बढ़ता है when you teach someone else। तो ये प्रोसेस है लर्निंग की, इसके पूरे एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं और यही फॉर्मूला है उसका। तो इसलिए मैं सारे बच्चों को ये बताता हूं कि अगर आपको सफल होना है तो आपको हर हाल में लिख करके नोट्स बनाने हैं। दूसरा, राइटिंग का बहुत महत्व है। मैं आपको वो फंडामेंटल्स बता रहा हूं जो आपको एग्जाम में आउट करने वाला पर्चा है, जैसे उसको और अच्छा बनाएं। बहुत सारे बच्चे जब एग्जाम में लिखते हैं इतना पास लिखते हैं, एक लाइन भी छोड़ते नहीं है, बिल्कुल ऐसा लगता है कि उनको पेज की कोई कमी है। तो ऐसा नहीं है, आप चाहे 1 कॉपी लीजिए, 2 कॉपी लीजिए, 3 कॉपी लीजिए, कोई मनाही नहीं है। तो आप खूब अच्छी राइटिंग है तो भी खूब बड़ा लिखिए, स्पेस छोड़ करके लिखिए, और उसमें अगर हेडिंग डालनी है तो कलर्ड हेडिंग डालिए, दूसरे पेन से हेडिंग डालिए, सो दैट वो आपको एग्जामिनर को विजिबल होता है। आपको सुन करके आश्चर्य होगा, जिस पेज को आप 15 मिनट 10 से 15 मिनट में लिखते हैं, उस पेज को जांचने के लिए हम 10 से 15 सेकंड में नहीं देते। मैं आपको टीचर की बात बता रहा हूं। तो उतना ही देखते हैं जितना तुमको एक बार में दिख गया। यूजुअली 2-3 सेकंड ही दिखते हैं एक्चुअली, तो मतलब 15 सेकंड तो बहुत ज्यादा हो गया, और 2-3 सेकंड में देख लेते हैं सही लिखा गलत लिखा और आगे पलट जाते हैं। तो ये आपकी ड्यूटी है कि आप इस तरीके से लिखें कि उसको दिखे, साफ दिखे और आपको नंबर मिले। कोई हड़बड़ी में नहीं करिए, एग्जाम दीजिए। हड़बड़ी में जो एग्जाम देते हैं, कहा ठीक है बना डायग्राम में बना है तो ऐसे बना है, बिल्कुल चीटे की तरीके से, यू शुड नॉट डू इट। किसी वजह से आपको ये बात नहीं बताई गई आज तक, और आप आज भी वैसा ही कर रहे हैं, क्योंकि मैं जब भी एग्जाम कॉपी जांचता हूं तो हमेशा देखता हूं कि वही गलती बार बार रिपीट कर रहे हैं। तो उसके लिए आपको आज शुरू कर दीजिए। 2 चीजें आज और प्रैक्टिस में डालिए, ओनली देन यू कैन इंप्रूव, अदरवाइज यू विल नेवर इंप्रूव, नेवर गेट गुड मार्क्स। Number 1, that you have to improve the writing. Number 2, you have to improve the communication skill. Whatever you want to tell to anyone, you should be able to communicate properly. और जब आप communicate कर पाएंगे तो ही आप अच्छे
नंबर पाएंगे। और ये कम्युनिकेशन स्किल जो है, ये आपको जीवन में आगे बढ़ाने का यही एक साधन है। क्या आप देखते हैं जितने ब्यूरोक्रेट्स हैं, जितने पॉलिटिशियंस हैं, कुछ और करते हैं? सिर्फ बोलते ही तो हैं, दे डोंट डू एनीथिंग, but they express in such a manner that it affects the whole community, whole city, whole state and whole country. So that communication skill you have to improve. You have to become a good orator. It is mandatory. और अगर आप गुड ओरेटर नहीं होंगे तो आपको जीवन में सफलता मिलेगी नहीं, क्योंकि किसी से काम लेना है तो वो स्किल आपके पास होनी चाहिए कि आप लोगों को मोटिवेट कर सकें। लोग अपनी लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर होनी चाहिए। Everybody has to be a leader, क्योंकि लीडर तो जो आपके जीवन है, अगर आपको कुछ नहीं करना तो आपको अपना लीडर तो बनना ही, मुझे कैसे जीना है। तो इसलिए ये सारी क्वालिटीज आपको सीखिए और इसको अपने जीवन में अपनाइए। यू विल डेफिनेटली गेट मोर देन 75% मार्क्स। 75% से ज्यादा नंबर आपको मिलेंगे अगर आप अपनी राइटिंग स्किल इंप्रूव करते हैं और अगर आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव करते हैं। तो इसलिए कम्युनिकेशन पर जो इंग्लिश मीडियम के स्कूल्स हैं वो बहुत ध्यान देते हैं, पर्सनालिटी डेवलपमेंट बहुत ध्यान देते हैं। और मैंने ये देखा है कि वो बच्चे जो उन स्कूलों से आते हैं वो बेहतर परफॉर्म करते हैं। तो वो बेहतर जो परफॉर्म करते हैं उसका कारण सिर्फ ये है। तो उस कारण को हमने नहीं मौका मिला। मैंने गांव देहात में पढ़ा, मेरी एजुकेशन गांव में हुई थी, जहां हम स्लेट खुद अपने लेके जाते थे और उसी में बैठ के पढ़ते थे। That was my education. I was not able to even talk about the oration. I evolved it. ये अगर मैं जान गया कि मुझे बोलना नहीं आता है, I have to learn it. So everybody has to learn it to become successful in the exams, in the studies and in the future also. और उसके लिए तरीका ये है कि आप शीशे के सामने खड़े होकर प्रैक्टिस करिए। इंग्लिश के न्यूज़पेपर लीजिए। आज की तारीख में यूट्यूब में बहुत ढेर सारे यूट्यूब में पड़े हुए हैं लिंक्स, जहां से आप अपनी स्किल को इंप्रूव कर सकते हैं। स्किल इंप्रूवमेंट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। आपने बहुत बड़ा स्किल डेवलपमेंट नहीं हुई, इसकी आपकी नहीं बढ़ी और आप एक एवरेज डॉक्टर बन के रह गए। तो एवरेज से सक्सेसफुल डॉक्टर बनने के लिए ये सारी चीज चाहिए। इट इज नॉट ओनली द एमबीबीएस मार्क्स व्हिच आर गोइंग टू हेल्प यू। इफ यू आर अ गुड कम्युनिकेटर, गुड ओरेटर, देन यू लीड द कंट्री। मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। एक डॉक्टर थे, केजीएमयू में ही थे, फार्माकोलॉजी में ही थे, एंड ही कुड नॉट पास इवन द एमडी। he was given supplementary, बट उनके पास स्किल थी। एमडी तो पास होना ही था, नेक्स्ट में पास हो गए। उसके बाद उन्होंने अपनी स्किल से आज ही इज अ पॉलिसी मेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ही इज मेकिंग ऑल द पॉलिसीज ऑफ द हेल्थ केयर। तो ये इसलिए जरूरी है कि आपको जीवन में सफल होना है। सफल होने के लिए ये सब चीजें आपको करनी होंगी और करेंगे तो आप होंगे। कभी ये मान के चलिए, अगर गुड ओरेटर बनना चाहते हैं कि जितने लोग सामने बैठे हैं ये सब बेवकूफ है। You speak with full confidence. There is no confusion, and you will succeed. If you are hesitant in doing anything, then you will never succeed. Last but not the least, keep it inside your deep subconscious mind that hesitation is the biggest killer of your personality and your success. Never hesitate. Do whatever you can do, whatever you feel like, but in the right direction, definitely. Thank you very much. I think we have discussed a lot of things, and next lecture I will tell you many more things which can make you a successful person. Thank you very much.